इस गजल का नाम है तुम जब आना। क्या बात, मुझे नींद नहीं आया करती, मुझे नींद नहीं आया करती, आना तो मेरी नींद लेते आना। मैं चैन से सोना चाहता हूँ, मैं चैन से सोना चाहता हूँ, एक बार आओ तो कुछ वो सुनहरे ख्वाब लेते आना। मैं जहाँ रहता हूँ, जहाँ मैं रहता हूँ वहाँ सिर्फ सवाल रहते हैं, जहाँ मैं रहता हूँ वहाँ सिर्फ सवाल रहते हैं, तुम जब भी आओ जवाब। अब मुझे तुम जब भी आओ जवाब लेते आना, मुझे ऐसे तो नहीं कह सकता कि तुमसे क्या चाहिए, मैं ऐसे क्या कहूँ कि तुमसे मुझे क्या चाहिए, एक काम करना तुम जब आना तो सारी कायनात मुझे बहुत जरूरत महसूस होती है तुम्हारी, मुझे बहुत ज्यादा जरूरत महसूस होती है तुम्हारी, कभी इरादा पक्का कर भी लेना, अगर कभी इरादा पक्का कर भी लेना तो फुरकत ले लेना। एक एक नज्म है, इसको मैंने इसको नाम दिया कि अब तुम लौट कर ना आना। अभी हमने उम्मीद करी कि वो तुम आ जाना, अब मैं कहता हूँ कि तुम लौट कर ना आना। ये ना हो गेट पे आए तो कहते लोग नहीं आना। ये उसी के आसपास ही है। तो क्या होता है कि हम इश्क करते हैं, तो उस इश्क को पाने के लिए हम कभी तो दुनिया मोहल्ले गली में बवाल करते हैं और कभी कमाल करते हैं, होता है, सभी करते हैं ना। तो ये कहता है कि अब तुम लौट कर ना आना, अब तुम लौट कर ना आना, अपनी बेहतरी के लिए मैं कोई दुआ करूं मुझ में ऐसी कोई गरज नहीं, तुम्हारे पीछे से मैंने सन्नाटे से अच्छी खासी यारी कर ली है। क्या बात, अपनी बेहतरी के लिए कोई दुआ करूं मुझ में ऐसी कोई गरज नहीं, तुम्हारे पीछे से मैंने सन्नाटे से अच्छी खासी यारी कर ली है, पूरी रात उसका शोर सुनने में गुजर जाती है, सन्नाटे का शोर सुनने में पूरी रात गुजर जाती है, अब तुम लौट करना। खूब लड़ते हैं आपस में मैं और सन्नाटा, खूब लड़ते हैं आपस में, फिर जब संधि होती है तो रात में अंधेरे को कस्बी प्रोस्टिट्यूट, खूब लड़ते हैं आपस में, फिर जब रात होती है तो रात में अंधेरे को कस्बी सा नचाते हैं, वो कस्बी भी खूब थिरकती है, मेरे ना हाथ चमेली ना कमरा शामियाना ना ही कोई नशेबाजी होती है, किसी अशरफी की मांग उस कस्बी की भी नहीं और हम भी खूब ताल पीते हैं। ये सब हो रहा है तुम्हारे पीछे से, अब तुम तुमसे जुड़ी हुई मोहब्बत बाजू में सोती है, तुमसे जुड़ी मोहब्बत बाजू में सोती है, नफरत मेरे सिरहाने पर बैठी होती है एकदम बाजू में, तुमसे जुड़ी मोहब्बत मेरे बाजू में सोती है, नफरत सिरहाने पर बैठी होती है, ये अपनी कहती है वो अपनी कहती है, रात भर जूझते हैं सारे कलेश चुपचाप, रात भर जूझते हैं सारे कलेश चुपचाप होते हैं, दोनों के तेवर दोनों की शिकायत, एक बा वफा चार एक बेगैरत बेमुरब्बत रिवायत, बस कत्ल करने में लगे रहते एक दूसरे का, मेरा जर्रा जर्रा नामो निशान खत्म हो रहा है आज, ये सब हो रहा है अब तुम लौट कर ना आना। इसमें एक आखिरी है कि एक चिल्लाता सन्नाटा दोस्त है मेरा, एक चिल्लाता हुआ सन्नाटा मेरा दोस्त है, एक काली स्याह रात मेरी सहेली है, एक चिल्लाता सन्नाटा दोस्त है, एक काली स्याह रात मेरी सहेली है, एक जान अकेली उसके दोस्त पहेली, मैं सरकत रेत मैं सरकत सा इनसे फिसलूं भी तो भी इनकी बराबर वाली है, अब तुम लौट कर ना आना। एक जरा सी नज़्म है, एक छोटी सी, उसमें कहता है कि हिफाजत आसमान की, हिफाजत आंसुओं की, पलकें आंसुओं की हिफाजत करती हैं कि आंखों से उतर कर जमीन पर ना गिर जाए, मेरी कोमल पलकें आंसुओं की हिफाजत करती हैं कि आंखों से उतर कर जमीन पर ना गिर जाए, सब कुछ लुटाने के बाद आखिर मुझे हासिल हुआ है, इन्हें बतौर दुख की नजर से आंका जाता है, मेरे मुताबिक ये खारी बूंदों का आबशार जो कोमल पलकें समेटे बैठी हैं, इन्हें कुछ और नहीं कहते, इन्हें तिजारत कहते हैं जिंदगी की, इन्हें इन आंसुओं को इन्हें संभाल कर रखा जाए वरना मुसीबत आन पड़ेगी, जिंदगी की उस अतिशोक्ति के समान उग्र घमंड को जो शायद
ढाल होगा नेक दिली जिंदा दिली की, जो शायद ढाल होगा नेक दिली कमजोर दिली की, जिंदा दिली की लुटी हुई सल्तनत के रिश्ते जो जिंदगी की खुशकिस्मती थे जो अब नासूर की तरह है, ख्वाब जो खुश खत थे जो बचपन की कच्ची उम्र के सुरखाब थे, वे ख्वाब जिनके अब सिर्फ चितड़े ही बचे, मैं वो जमाना जिसकी हर कहानी हर अफसाना कोई अलड़ धुन पर गूंजता था, जिसकी हर कहानी हर अफसाना कोई अलड़ धुन पर गूंजता था, जिसमें सुर साज सलीका मिजाज आम खास जैसे सामाजिक दायरों की लकीर पर बेफिक्री से सुनाया जाता था, जिसमें मिट्टी पर एक महल बनता था जिसका मिस्त्री कोई 5 या 10 साल का शरारती दिमाग हुआ करता था, जिसका मिस्त्री कोई 5 या 10 साल का शरारती दिमाग हुआ करता था, छिछले पानी के जमावड़े में तैरते कागज के वो जहाज जिसका नाखुदा कोई और नहीं मगर वक्त था, ऐसी कहानी का अफसाना निगार आज बीमार पड़ा है, ऐसी कहानी का अफसाना निगार आज बीमार पड़ा है, एक बूंद भी अगर छलकी तो छलक जाएंगी यादें कि गोया पैमाना शराबे का हूं, निजात भी हो ही जाएगा फिर शायद बीती बातों से, जिंदगी का रुख कुछ तेजी पकड़ेगा और फिर से उम्मीद लगाई जाएगी कि अब शायद सब अच्छा होगा, मगर डरता हूँ मैं खुद पर काबू नहीं कर पा रहा हूँ बीते कल से, अपनी तस्कीन है ना मजबूर है और शायद और सया नहीं।